ऐसे बंद नहीं होगी, मुझे ही कुछ करना पड़ेगा। उठो, 2 दिन से बोल रही हूँ, उठो और ये लो। जिद्दी खांसी के लिए आयुसास डबल स्ट्रेंथ। इसमें है अदुलसा, कंटाकरी, तुलसी। डबल डोज में ये जिद्दी खांसी का जड़ से खात्मा करे। तुम्हारा आयुसास डबल स्ट्रेंथ काम कर गया, नींद भी एकदम बढ़िया आई है और खांसी मेरी गायब हो गई है। मैंने कहा था ना, मेरी बात मान लो, जिंदगी सेट है। जिद्दी खांसी से छुटकारा चाहिए तो आयुसास डबल स्ट्रेंथ लो। इंग्रेडिएंट्स भी डबल और एक्शन भी डबल। जिद्दी खांसी के लिए आम सिरप नहीं, सिर्फ आयुसास डबल स्ट्रेंथ।